हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज इवनिंग स्नैक्स में बहुत ही डिलीशियस है वेजिटेबल मोमोज। इसकी रेसिपी आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर देख सकते हो। अगर आपको ये मेरे मोमो का शेप अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको मेरी पोस्ट नोटिफिकेशन मिलती ही रहेगी। Thanks for watching.